ਤੁਹਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ਾਰਟ ਨੋਟਿਸ ਤੇ ਤਮਾਮ ਸਾਥੀ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਜ਼ਰੂਰੀ ਜੇ ਵਿੱਚ ਛੱਡ ਕੇ ਇੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ ਹੋ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਵੈਲਕਮ ਕਰਦਾ, ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ। ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਕਰਨ ਦਾ ਮਕਸਦ ਹੈਗਾ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਐਸੇ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਹੈਗੇ ਆ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਸਰਕਾਰ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਨੇ, ਔਰ ਸਰਕਾਰ ਰੋਜ਼ ਰੋਜ਼ ਆਪਦੀਆਂ ਤਾਰੀਫਾਂ ਦੇ ਪੁੱਲ ਬੰਨਦੀ ਹੈ ਔਰ ਦੂਜਿਆਂ ਨੂੰ ਬਦਨਾਮ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਤਮਾਮ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਸੀਂ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਜਨਤਾ ਨੂੰ, ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਰਾਹੀਂ ਚਾਨਣਾ ਪਾਇਆ ਜਾਵੇ ਕਿ ਕੀ ਬਦਲਾਵ ਦੇ ਰੂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਔਰ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਢੰਗ ਤਰੀਕੇ ਵਰਤ ਕੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ, ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਜਨਤਾ ਨੂੰ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੁਆਰਾ ਮੂਰਖ ਬਣਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਅਸੀਂ ਜਨਤਕ ਕਰੀਏ, ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਲੈ ਕੇ ਆਈਏ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਇਹ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਬੁਲਾਈ ਗਈ। ਮੈਂ ਸਾਡੇ ਸਾਥੀ CLP ਦੇ ਲੀਡਰ ਸਰਦਾਰ ਪ੍ਰਤਾਪ ਸਿੰਘ ਬਾਜਵਾ ਜੀ ਨੂੰ ਕਹੂੰਗਾ ਕਿ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਕੁਝ ਜ਼ਰੂਰੀ ਇਸ਼ੂਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰਨਗੇ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਰੱਖਾਂਗਾ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਬਾਜਵਾ ਜੀ ਅਤੇ ਸਾਰੇ ਹੀ ਮੇਰੇ ਸੀਨੀਅਰ ਸਾਥੀ, ਫਾਰਮਰ ਮਿਨਿਸਟਰਸ, ਪ੍ਰੈਜ਼ੈਂਟ MLAs ਸਾਰੇ ਇਕੱਤਰਿਤ ਨੇ ਅਤੇ ਪ੍ਰੈਸ ਦੇ ਸਾਰੇ ਸਾਥੀਆਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਜੀ ਆਇਆਂ ਕਹਿੰਦਾ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਥੈਂਕਸ ਵੀ ਕਰਨਾ ਕਿ ਬਹੁਤ ਛੋਟੇ ਜਿਹੇ ਨੋਟਿਸ 'ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਸਿਨੇਚਰ ਵਾਲ ਦਿਨ ਇਕੱਤਰਿਤ ਹੋਏ ਹੋ। ਮਸਲੇ ਕਿਉਂਕਿ ਬਹੁਤ ਗੰਭੀਰ ਨੇ, ਉਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਦੇਣੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਸੀ। ਸੋ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਚੰਦ ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਸਾਰੇ ਇਹ ਫੈਸਲਾ ਕੀਤਾ ਪਾਰਟੀ ਵੱਲੋਂ ਕਿ ਆਨਰੇਬਲ ਗਵਰਨਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਵਕਤ ਮੰਗ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਜਿੱਦਣ ਵੀ ਉਹ ਦੇਣਗੇ ਟਾਈਮ। ਪਹਿਲਾ ਮਸਲਾ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਐਕਸਾਈਜ਼ ਪੋਲਿਸੀ ਆਪ ਦੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਦਿੱਲੀ ਵਿੱਚ ਲੈ ਕੇ ਆਈ ਸੀ ਅਤੇ ਉੱਥੋਂ ਦੇ ਲੈਫਟੀਨੈਂਟ ਗਵਰਨਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ, ਪਹਿਲੇ ਚੀਫ ਸੈਕਟਰੀ ਨੇ ਉੱਥੋਂ ਦੇ, ਉਹਦੀ ਰਿਕਮੈਂਡੇਸ਼ਨਸ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਵਧਾਉਂਦੇ ਹੋਏ ਲੈਫਟੀਨੈਂਟ ਗਵਰਨਰ ਨੇ ਸੈਂਟਰਲ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੂੰ ਲਿਖਿਆ ਕਿ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਘਪਲਾ ਆਪ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਮਨੀਸ਼ ਸਿਸੋਦੀਆ ਜੀ ਦੀ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਦੇ ਥੱਲੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਉੱਥੇ ਮਹਿਕਮਾ ਜਿਹੜਾ ਐਕਸਾਈਜ਼ ਐਂਡ ਟੈਕਸੇਸ਼ਨ ਦਾ ਉਹ ਸਿਸੋਦੀਆ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਪ੍ਰੂਵ ਕੀਤਾ ਕਿ ਜਿੰਨੀ ਪੋਲਿਸੀ ਬਣਾਈ ਗਈ ਦਿੱਲੀ 'ਚ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਬੈਨੀਫਿਸ਼ਰੀ ਸਨ ਉਹ ਲੋਕ ਸਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਕੋਲੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਐਡਵਾਂਟੇਜ ਲਿਆ। ਸੋ ਕੇਸ CBI ਕੋ ਚਲਾ ਗਿਆ, CBI ਕੋ ਕੇਸ ਚੱਲਦੇ ਆਪ ਦੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ ਉਹ ਪੁਰਾਣੀ ਜਿਹੜੀ ਨਵੀਂ ਪੋਲਿਸੀ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਵਿਡਰੋ ਕੀਤਾ, ਪੁਰਾਣੀ ਪੋਲਿਸੀ 'ਤੇ ਫੇਰੇ ਚੱਲਣ ਲੱਗ ਪਏ। ਸੋ ਉਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਇਨਕੁਆਇਰੀ CBI ਕਰ ਰਹੀ। ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਆਨਰੇਬਲ ਗਵਰਨਰ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਇਹ ਮੰਗ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਵੱਲੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਰਿਪ੍ਰੈਜੈਂਟੇਸ਼ਨ ਵੀ ਜਲਦੀ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਲਿਸਟ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀ, 15 ਲੋਕ ਮਨੀਸ਼ ਸਿਸੋਦੀਆ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੁੰਦੇ ਹੋਏ ਚੰਦ IAS ਆਫਿਸਰ, ਕੁਝ ਰਿਟਾਇਰਡ ਅਫਸਰ, ਕੁਝ ਜਿਹੜੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸਾਰੀ ਮੀਡੀਆ ਦੀ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਕਰਦੇ ਨੇ ਆਪ ਦੀ ਉਹ, ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਵੱਡੇ ਠੇਕੇਦਾਰ ਅਤੇ ਕੁਝ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਆਦਮੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ 15 ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਰੱਖੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਜੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਂ ਪਾਉਣੇ। ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਅਫਸਰ ਵੀ ਹੋਣਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਕੁਝ ਠੇਕੇਦਾਰ ਵੀ ਹੋ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਮੰਗ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਪਤਾ ਲੱਗਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਯਾਦ ਹੋਏਗਾ ਚੰਦ ਦਿਨ ਪਹਿਲੇ ਕੁਝ ਪ੍ਰੈਸ ਦੇ ਵੀਰਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਸੀ ਕਿ ਜਿੱਦਣ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਡਿਟੇਲ ਆ ਗਈ ਅਸੀਂ ਉਦੋਂ ਗਵਰਨਰ ਸਾਹਿਬ ਕੋਲ ਜਾਵਾਂਗੇ। ਕਾਫੀ ਹੱਦ ਤੱਕ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਡਿਟੇਲ ਆ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਕਿ ਸੇਮ ਪਲੇਅਰਸ, ਵੇਖੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ, ਪ੍ਰੈਸ ਨੇ ਵੀ ਬਹੁਤ ਦਫ਼ਾ ਰਿਪੋਰਟ ਕੀਤਾ ਕਿ ਸੀਨੀਅਰ ਮੋਸਟ ਚੀਫ ਸੈਕਟਰੀ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਫਾਈਨੈਂਸ ਸੈਕਟਰੀ, ਐਕਸਾਈਜ਼ ਦੇ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਦੇ ਅਫੀਸ਼ਲਸ,
पंजाब विचों जाके मनीष सिसोदिया जी का कोल स्पेशल मीटिंग्स दिल्ली विच करदे जदों इहदा वाह वेला असीं क्रिएट कीता रौला रप्पा पाया प्रेस भी इहदे विच शामिल होई उदों फिर नॉलेज शेयरिंग वाला फॉर्मूला लैके आता सो दैट इह सारे काम के उत्ते चादर पा दित्ती जाए असीं इह गल के असीं इहनां नूं पंजाब की बेहतरी वास्ते नॉलेज शेयरिंग ते टैलीफोन ते भी हो सकदी आदेश जर जारी करो तां भी काम हो सकता बट वो नहीं बेसिकली ये गल हुण साफ होई ये सेम अफसर ने दिल्ली में चंद पंजाब के जिहड़े अफसर ने एक्साइज नाल तुलक रखते हुए ये सेम ठेकेदारां दी टीम अज पंजाब दे विच असीं गुजारिश उहनां नूं करन लगे हाँ कि सेम उन्हां ही ग्राउंड्स दे उत्ते जिहड़ा लैफ्टिनेंट गवर्नर दिल्ली ने लिख के कल्लिया ते सीबीआई दी इनक्वायरी उत्ते शुरू होई है पंजाब दी एक्साइज पॉलिसी ते भी सीबीआई दी नाल नाल पैरेलल इनक्वायरी दिल्ली दे नाल चलनी चाहीदी ये एक साडी मंग वड्डी इस गवर्नमेंट दे अगेंस्ट है जिहड़ी गल तुहानूं याद होएगा असीं कहिंदे रहे इन्हां दी कोशिश होएगी कि मोटा माल दिल्ली च इकट्ठा करो बाकियां नूं रा के रखो तुहानूं याद है ये गल इत्थे कही है गल साबित हो रही है होर भी तुहानूं आंदे दिन साबित करांगे नंबर टू इन्हां दे माइनिंग मिनिस्टर ने विधानसभा च गल कही सी कि मैं तुहानूं यकीन दवाना चाहना पंजाब दे विच कितें इलीगल माइनिंग जी चल रही तुहानूं हैरानी होएगी ये कांग्रेस ने नहीं किया या किसी पोलीटिकल अपोजिंग जमात ने नहीं गल कही ये एफिडेविट हिंदुस्तान की बॉर्डर नूं सिक्योर करने वाली बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स जिहड़ा सारा इंटरनेशनल बॉर्डर साडा मैन करती है उन्होंने ऑनरेबल हाई कोर्ट के प्रजेंट किया जिहदे विच उन्होंने गल कही है कि साढ़े बिल्कुल बॉर्डर के करीब सारी सारी रात बरसातों के टाइम एक अनफॉर्चुनेट है सुप्रीम ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट दीयां रूलिंग्स ने बरसातों के सारे हिंदुस्तान कितने भी माइनिंग नहीं हो सकती इस टाइम BSF ने यह गल कही कि इस टाइम के माइनिंग चल रही है हजारों की तादाद के लेबर आ रही है मशीन लगिया ने 40-40, 50-50, 60-60 फुट जिहड़ा उन्हूं डूंगा कर दिता गया सारी रात उत्थे मूवमेंट है बॉर्डर से तो ईवन इत्थों तक उन्हें गल कही कि ड्रोनस आ रही ने असी बिल्कुल सानू नहीं पता लगता कि जे एंट्री होंगी ड्रोनस की कित्थे हो नशा सुट सकदियां ने कित्थे हो वैपन सुट के जा सकदियां सो साडी सैकेंड डिमांड यही गवर्नर साहब को होएगी कि यह भी इनक्वायरी जिहड़ी है नैशनल इनवैसटीगेटिंग एजेंसी जिहड़ी क्योंकि देश की बॉर्डर की गल है देश की सुरक्षा की गल है ये बहुत वड्डा लैप्स है साडियां सिक्योरिटी फोर्सेज ने इन्नी इंपॉर्टेंट गल कही है ये देरी नहीं करनी चाहिए है दो केसिस एक एक्साइज एंड टैक्सेशन ते CBI ते माइनिंग दे उत्ते नैशनल इनवैसटीगेटिंग एजेंसी जिहड़ी है वह इत्थे आई ते इत्थे तफतीश करे कि कहड़े आदमी इहदे विच शामिल ने एंड असी समझने इहदे विच माइनिंग वालियां दा गवर्नमेंट दा ते हो सकदा इंटरनैशनली बहुत वड्डे जिहड़े क्रिमिनल्स ने उहनां दे भी हत्थ है सारे काम च सो ये दो चीज़ आए ने तीसरी गल जिहड़ी मॉरल्स की गल रोज़ दे रोज़ केजरीवाल साहब कहिंदे ने कि साडी बड़ी एक कट्टड़ इमानदार जमात है मैं उन्होंने अज इतों सवाल करना चाहना केजरीवाल साहब ताडे हैल्थ मिनिस्टर नूं गिरफ्तार कीते हन सतेंद्र जैन जी अज तकरीबन 4 महीने हो चुके करोड़ों रुपया की राशि उन्हां तों ते उन्हां दे साथियों तो बरामद की गई अज के दिन तक भी तुसीं उन्हां नूं पार्टी चों ते की कढ़ना सी तुसीं उन्हां नूं अपने मंत्रिमंडल चों भी नहीं कढ़िया तुहानूं अपने लोग जिहड़े ने वह साफ सुथरे लगते ने धोते लगते ने ते बाकी सारे लोग जिहड़े ने वह तुहानूं करप्ट नज़र आते हैं मैं यही एक सवाल अगला फर्दर चीफ मिनिस्टर पंजाब भगवंत सिंह मान नूं करांगा साहब भगवंत सिंह मान जी तुसीं समुचे पंजाब नूं ते अते असैंबली दे फ्लोर उत्ते ये गल कही सी कि मेरा हैल्थ मिनिस्टर जिहड़ा विजय सिंगला उहदी मेरे को ऑडियो है मैनू रिपोर्ट की किसी ने मैं उन्हूं अपने घर सद्या उन्हूं ऑडियो सुनाई उन्हें मेरी ऑडियो कबूली के मेरी आवाज़ है तो मैं उन्हूं अपने घरों ही विजिलेंस को गिरफ्तार करवाया
असी पूछना चाहते हैं, दो ढाई महीने तीन महीने विजय सिंगला जी जेल च भी रह चुके हैं, सिंगला साहब कह रहे ने मेरे खिलाफ बहुत वड्डी साजिश है। मैं मुख्यमंत्री नूं पूछना चाहना, मुख्यमंत्री जी ऑडियो कथे या ऑडियो वायरल का साडे सामने समुचे पंजाब नूं ऑडियो उन्होंने सामने लैके आओ, तो जे सही मायने च गुनहगार है विजय सिंगला जी तो अजे तक उन्होंने अपनी पार्टी विचों क्यों नहीं तुसीं कढ़िया? तुसीं कल्ला एक पोलिटिकल शोशा छड्डण दी कोशिश कीती, तुहाडी कोशिश सी, एक पुरानी टकनीक है जिहड़ी आपने दिल्ली विचों अडोप्ट कीती है कि पहले अपना बकरा कोई झटकाओ फिर बाकियों नूं बदनाम करो। ये तुहानूं याद होएगा कांग्रेस भवन ते पहले ही 45 दिन पहले मैं दस्सिया सी कोई एक दो अपने बकरे झटकाणगे फिर बाकियों दे दुआले होण दी कोशिश करनगे, ये एक सोची समझी साजिश दी ये सारा काम इहनां दा चलदा। हुण नवा आ गया जे पठान माजर, काम भी पठाना वाले कीते वो मैं पूछना तुहानू भगवंत मान जी कुछ हुण ते बोलो, पोलिटिकल बंदे ते नौजवान पीढ़ी विच उन्होंने एक रस्ता विखाण वास्ते चानण मनियारा होंदे ने, जिहदी वाइफ खुद इहो जिहे वड्डे इल्जाम लगा रही है अडल्टरी दे, नशे दे, वेचन दे, कई 19-21 दे, अज पठान माजरा नूं अजे तक जमात क्यों रखिया? तुसी उन्हूं सद्दिया? तुसी उस नूं अजे तक मार्चिंग ऑर्डर क्यों नहीं दिते? तुसी बाकी ते छोटे छोटे बंदियां नूं फड़ के उन्हां दियां बयान लैके इत्थे चंगे चंगे बंदियां नूं अपने हथ विच करके जलील करन दी कोशिश करदे हो। मैं पूछना चाहना कि तुहाडी विजिलेंस ने, यही मैं अज चीफ ऑफ द विजिलेंस वरिंदर कुमार जी नूं पूछना, वरिंदर कुमार जी वो पठान माजरा ते गया सी दुबई दे विच, जिहड़ा 500 करोड़ की जायदादां की हेराफेरी करके एक मिस्टर गुप्ता नां दे बिल्डर भजे ने जीरकपुर ते डेरा बसी चों, उन्हां नूं मिलन वास्ते गया, उत्थे उहदा वीडियो आया, उस पकौड़े नूं तुसीं ये पठान माजरे की वापसी ते क्यों पठान माजरे नूं अज तक गिरफ्तार नहीं किया ते क्यों नहीं उन्हूं इस गल का पुछया गया कि तू दस उत्थे करन की गया सी? उहदी वाइफ बयान दे रही, वीडियो उत्थों आए ने, तुहानूं बगाने बंदे ही नज़र आते ने। बस मैं अगला सवाल करना चाहवांगा, वेखो तीन माजरे ने, ये तीन माजरे ने उलझा खड़ी है, ये आप जड़ी है, एक पठान माजरा, एक गजन माजरा उन्हूं ईडी लभदी फिरदी है, एक जोड़ा माजरा वो जिस तरह कहिंदे बुल इन चाइना शॉप। हुण साडियां भैणां नौजवान बच्चियां साडियां बैठियां ने, मैं गल उह कहना चाहुंदा सी जिहड़ी मैं हुण मैनूं मजबूर रोकणी पै रही है, बुल इन चाइना शॉप तुसीं समझ लो या साण किसे क्राकरी की दुकान छड्डिया, तो इस किस्म के बंदे जिहड़े तुसीं अपनियां सरकारां च रखे हैं। तो विजिलेंस वालियां नूं भी वेखो मेरी एक चंगी तरह सुन लो, इस लिस्ट दे विच आ विजिलेंस वालियो मेरी गल सुन लो चंगी तरह, तुसीं हुण ते सर्विस जो तो कई ये हिसाब लाई रखते ने कि उदों तक तो अं रिटायर हो जाना, ये विच तीन वो जे जिहड़े रिटायर होए हुण वापस आन लगे CBI दे सिकंजे, ते जे ज्यादतियां करोगे ते ये बिल्कुल गलत फहमी दिमाग चों कढ़ दो कि तुहाडी वारी नहीं आई, जे किसी ने नजायज़ कीती विजिलेंस वाले गल चंगी तरह सुन लो फिर अपनी तैयारी भी पक्की रखियो, ये चंगी तरह समझ लो इस गल नूं। तो इस गल कारण मैं इन्ना ही कहिंदा होया, दोनों चीज़ों के असीं गवर्नर साहब नूं जल्दी च मिलांगे, एक च CBI ते दूजी दे विच जिहड़ी है NIA दी, ते दोनों मंत्री भी तैयार रहन, इत्थों वाला एक्साइज वाला भी ते माइनिंग वाला भी, जो सिसोदिए नाल ते सतेंद्र जैन नाल होई है वारी तुहाडी भी आनी, तो इन्ना ही कहिंदा होया। मैं हुण माइक अपने प्रधान राजा बड़िंग जी नूं देवांगा, वो अपनी गल हुण तुहाडे सामने रख। दोस्तों मेरे नाल नाल आम आदमी पार्टी जदों दी होंद विच आई है तकरीबन लगभग 5 महीने हो गए और 5 महीने की कारगुजारी लोगों नूं नज़र आई है और अज पंजाब का हर व्यक्ति परेशान है। तुसी रोजाना देख रहे होंगे इन्होंने
और सारे माजरिया की गल की है उन्होंने कार्रवाई नहीं की। बाजवा साहब अज मैं यूथ कांग्रेस का एक मुंडा मिलिया सोशल मीडिया का काम करता वह कहना मैनू पट्टी तो पटियाले बुलाया जा रहा पुलिस द्वारा कि ये वीडियो तू शेयर क्यों की है। वह कहना मैनू तो अगों आई है कोई मैं फैब्रिकेट नहीं की है वीडियो। सो मेरे कहने तो मतलब पांच महीनों की कारगुजारी मुकम्मल रूप दे विच सरकार फेल हो चुकी है। सो सरकार हुण की चाहती है कि किवें ना किवें सगूफे छड़ के कहानी बना के एक नौटंकी जिवें सीरियल बनाया जाता है। पहला तो इन्होंने आपका मंत्री बन के एक ऐसी सीरियल बनाया जिहड़े लोग सत्ता सरकार पाउण वास्ते कि हिमाचल के अंदर साड़ी सरकार आ जाए साड़ी गुजरात के अंदर किवें ना किवें असीं परफॉर्म कर दीए ते असीं किसी नूं टंगणा पैंदा है। इन्होंने कहा भी कर दिंदे फिर पार्टी तो बाद रिकॉर्डिंग जिहड़ी ओह वीडियो ऑडियो रिकॉर्डिंग सी ओह पेश कर दे। हालांकि मैं तुहानूं इह वी दस दिया इन्हां दे वकील ने ऑफ द रिकॉर्ड उत्थे तमाम वकील साहिबान साहब खड़े सन उन्होंने कहा कि इहदी जमानत कर दित्ती जावे सरकारी वकील ने। और जज साहब ने पूछा उन्होंने नाल ये कहा गया कि इन ऑन रिकॉर्ड ना रखा जाए लेकिन ये खिलाफ कुछ नहीं है तुम ये जमानत कर सकते हो। ये वो सारे फ्रंट पे जो फेल हुए इन्होंने आपका मिनिस्टर टंगिया हुण पंजा महीनों ना बिजली दे ना महला क्लीनिक रोजाना जो करतूतों जो कार्रवाइया जो हजार रुपया क्या सी हर फ्रंट पर फेल हो गई सरकार। तो जो हर फ्रंट पर फेल हो गई पंजाब के लोग सवाल करते हैं पंजाब के लोग जवाब मांगते हैं कि तुम बदलाव के रूप में मंगते सीटा थोनों असी दिखाई हैं जेडे तुम सा वादे किए कि उन्होंने ध्यान आसे पासे करन डाइवर्ट करना चाहते हैं तो किमें ना किमें आपका टाइम टपाना चाहते हैं। पहला इन्होंने साढ़े तीन चार लोगों की कार्रवाई की कदे फलां मिनिस्टर फड़ लिया। मैं थोड़ा ये भी दसना चाहना है हालांकि कांग्रेस पार्टी इस गल को तरजीह नहीं दिंदी असी कहने कि जे साडा व्यक्ति कोई गलत है तो उहदे ते कार्रवाई होएगी वो कार्रवाई होए तौर तरीके नाल होवे ते जिन्ना चिर अदालत उहनू गुनहगार नहीं कह दिंदी असीं उहनू गुनहगार नहीं मानदे लेकिन असीं चुप चाप शांतमई तरीके नाल देखदे रहे कि करदे की ने। अज साधु सिंह जी की गल आ गई उहनां दा केस लग्गिया कोर्ट च केस लग्गिया जिहदी परसों मेरे ख्याल दो चार दिनां च हो सकदा है पूरी सुनवाई है जमानत की किसी तरह की कोई रिकवरी नहीं हुई 3000 रुपए की रिकवरी तो 2 साधु सिंह जी को घर है 4 बार जिहड़ा बंदा MLA रह चुकिया और मंत्री बने एक पुराना घर एक सरकार ने जिहड़ा सरकारी घर बना के दिता आ जिहड़े फ्लैट बना के दिते हो होर किसी प्रकार की कोई जिहड़ी जायदाद है वह प्रूव नहीं कर सकी विजिलेंस केवल डिस्कलोजर की फलां बंदे ने कहता हूँ विजिलेंस की कर रही है। सरदार चमकौर सिंह उन्होंने PA पूरा चलान नहीं पेश किया जमानत होगी प्रेशराइज कर रही है कि जमानत जज साहब ना ले लैन तू किते ना किते डिस्कलोजर तू अक्यूज बन जा जी तेन सरकारी गवाह रख लेंगे अपरूवल। फिर की किया गिलजिया साहब न कर लिया गिलजिया साहब न स्टे मिल गया क्या जा रहा सी 80,000 ट्री गार्ड दा कपला फिर कोर्ट च विजिलेंस खुद आ गई कि कहती 80 नहीं 8,000 जो गिलजिया साहब नूं रेस्टे मिल गया क्या गया कि डायरी तैयार है डायरी के बारे भी चानण पाएगी आने वाले समय च असी भी डायरी किवें तैयार हुई तो किने तैयार की। गुनेगार व्यक्ति जिहड़ा वह डायरी तैयार कर रहा है गुनेगार व्यक्ति की डायरी तैयार की हुए तो साडे लोगों नूं पसाया जा रहा है। जो रेस्टे हुई खुद जिहड़ा साडे नाल खुद जल के गया विजिलेंस ऑफिस उन्हां दा भतीजा मैं सुखजिंदर सिंह रंधावा जी दे नाल ते कोर्ट दे विच दिन ब दिन वो कार्रवाई देख रहा सी उन्होंने आख्या भी इन्हां दे भतीजे नूं फड़ लिया दलजीत सिंह गिलजिया नूं फड़ लिया गया चाचा रस्ते ते भतीजे नूं फड़ लिया जानबुझ के जी ये पैरवाई करदा किवें ना किवें जाइए। फिर एक आशू बांगड़ साडा कंटेस्टेड कैंडीडेट जिहड़ा पार्टी इन्हां दी आम आदमी पार्टी दी विचों टिकट छड़ के आया सी जिदे इन्होंने मंत्री बने जो इल्जाम लाए थे उन्होंने 420/68/71 का परचा देता असी रात को उठे गए कि परचा कहते राह जाते एक बंदे ने FIR पढ़ो राह जाते बंदे ने इतलाह दी कि फलाने हस्पताल दे विच
गलत जिहड़े सर्टिफिकेट बनाए जाते हैं। असीं वकीलां नूं पुछिया वी ओह कहिंदे भावें किस बनाए भी जाते हुण जदों कंप्लेनेंट नहीं है, शिकायत करता नहीं है, जिन्हों नुकसान नहीं होया, जिन्हों नुकसान नहीं होया, फिर 426 किदां ला दित्ती गई। ते आशू बांगड़ दी उत्थे ही सैशन कोर्ट ने जमानत लई, उह बाहर आए। अज एक नवा काम, क्योंकि इन्हां नूं तां कोई आइटम चाहीदी है कोई ना कोई। जदों आह कोई माजरे अर्गे दी वीडियो आ जाती है, एक साढ़े बंदे नूं इह फड़ लैंदे, गल चला दें अखबारों च, क्योंकि डाइवर्ट करते हैं प्रोग्राम। जो सीबीआई की कोल उत्थे रेड पै गई, उन्होंने तो कहता कट्टर कट्टर इमानदार डिक्शनरी च कोई शब्द है इन्हों का फड़िया जाए तो कट्टर है, साडा फड़िया जाए तो चोर है। इन्हों के बंदे को सियोने के बिस्कुट मिल गए, 2 करोड़ रुपया मिल गया, साढ़े बंदे तो 3000 रुपया मिले, उन्होंने कहते चोर है। सीबीआई इंक्वायरी इन्होंने आती इंक्वायरी जी एक्साइज वाली गवर्नर ने जो दी उन्होंने वापस ले ली, रेवेन्यू लॉसेस हो गए। ये कहते साढ़े नाल पहले कह देंगे टिप्पणी कि अब हमारे व्यक्ति को पकड़ने की कोशिश की जा रही है, वो कट्टर ईमानदार है, थोड़े वाला कट्टर ते साढ़े वाला चोर। हुण आ जाओ भारत भूषण आशू जी की गल, जिहड़े साढ़े वर्किंग प्रेजिडेंट, रोजाना खबर लग रही है पर क्या जा रहा है कि करोड़ों रुपए का कपला। मैं थोनू बेनती करना है कृपा करके तुसी लोग पुछो डिपार्टमेंट विजिलेंस नू कि भाई सानू गना कि करोड़ों रुपए का कपला कि है, जो उन्होंने कह दो छापता 200 ट्रकां दे जेड़े कहने मोटरसाइकिल का नंबर, हो सकता मोटरसाइकिल का नंबर हो सकता किसी स्कूटर का नंबर हो, पर मैं थोनू पूछना चाहना है कि ये कैबिनेट मिनिस्टर का काम है। कैबिनेट मिनिस्टर का काम है पॉलिसी बनाना, कैबिनेट जो पॉलिसी अप्रूव होती है हाई कोर्ट से चैलेंज होती है, फिर अप्रूव होती है, फिर थले लागू हो जाती है, टेंडर होंगे ने, टेंडर दे विच किते जेड़ा मिनिस्टर है डीसी दे अंडर 4 साल टेंडर होंगे ने, डीसी दे नाल एक कमेटी बनती है, वक्त वक्त एजेंसियां दे डीएम बैंदे, डीएफएससी बैंदा है, ते तय करते खोलते टेंडर, जेड़ा लोएस्ट आता उन्हें दे देंगे टेंडर। कागज पत्र चेक करना की मंत्री का काम है। मान लो किसी ने मोटरसाइकिल के नंबर ठेकेदार ने दिते, उन्होंने काम सीगा, माल गया कहते करोड़ों का घट है, ये मंडियां प्रक्योरमेंट करते जो माल झोना आता है वह प्रक्योर होया, ठेकेदार ने उतो छेती लिफ्टिंग, सरकार ये चाहती है कि जल्दी जल्दी चक्या जाए, किसान परेशान ना हो, स्कूटर से तो माल नहीं जा सकता कि यह माल तुम दस दौ, मोटरसाइकिल से माल जा सकता तो तुम दस दौ, कार से अगर माल जा सकता तो तुम दस दौ, गया तो ट्रैक्टर से जा ट्रक से, वह माल गया शैलर च, शैलर च उत्थे माल शैलिंग होया, सरकार का माल एग्रीमेंट करके वह शैलर च ला देंगे किसी भी प्राइवेट शैलर च। प्राइवेट शैलर की करता 3 महीना चोरी शैलिंग करता है, तो स्पेसीफिकेशन के मुताबिक यानी कि क्वांटल के 60 किलो चावल दिता है हर प्राइवेट शैलर वाला, उन्होंने शैलिंग पैसे दिते जाते हैं, और सारा माल एक बोरी मंडी चो शैलर च गई, तो शैलर चो इन्होंने उन्होंने फिर पेमेंट कर दिया ठेकेदार को भी तू इन बोरियां ढोतियां, वो गेट पास देंगे, फिर उन्हें शैलिंग होकर FCI के गोडाउन जाता चावल, तो पंजाब सरकार को उन्हें पेमेंट मिलती है, यानी कि एक्सचेकर यानी कि सरकार को 1 रुपए का नुकसान मोटरसाइकिल के नंबर नाल ते कार के नंबर नाल जां किसे गल नाल, मैनू नहीं लगता कि 1 रुपए का सरकार को नुकसान होया वे, जिहड़ा ये बना रहे कि 1000 करोड़ रुपए का नुकसान, 2500 करोड़ रुपए का नुकसान। पर हाँ, जे किसी ने कोई स्कूटर का नंबर लाया है जां गेट पास कटिया है, गेट पास मंडी च कटिया जाता है, जो ट्रैक्टर लद्या जाता है उदो गेट पास लद्या दिंदे है, तो गेट पास कौन करता है, इंस्पैक्टर जिहड़ा छोटा अधिकारी उस मंडी का इंचार्ज हुंदा है। उस वेले की हुंदा है, एक इंस्पैक्टर को 8-8 मंडियां हुंदियां, वो इंस्पैक्टर नूं जां उन्हां नूं पुछा जा सकता भी भाई ये स्कूटर का नंबर क्यों है, और इस तरह के मतलब दे केसिस स्कूटर नंबर के ऑलरेडी हाई कोर्ट के विच कई केसिस याद होना है। एक बार सुनील कुमार जाखड़ स्कूटर दे करके आया विधानसभा, इस तरह के कई केसिस जोड़े है
पहला ही हाई कोर्ट चलते नहीं, ये सरकार किसी प्रकार का कोई एक रुपए का घाटा नहीं, पर ये मिनिस्टर की कितने कोई जिम्मेदारी नहीं मानती। हुण तुसी मिनिस्टर जिहड़ा चंडीगढ़ च बैठा पॉलिसी बनाउंदा है, वह पंजाब दीआं किन्नीआं सौआं मंडियां उहनां च जाके की गेट पास कट्टे। मैं थोनू कह दिआंगा भी फलां बंदे दी भाई फोटो ला भी ये बंदा करप्ट है, ये चोर है, डाकू है, ये तो तुसी वेखणा है कि ये लाउणी है कि नहीं लाउणी, सच्ची खबर है तो लाओ। सो मेरे कहने का मतलब यह है, ये भारत भूषण जी का आशू जी का काम नहीं, एफ आई आर जी और लिखिया कि जी पॉलिसी है उस ठीक बनी और कैबिनेट तो अपरूव हुई, और कोई कताई नहीं है। लेकिन ठेकेदार ने आशू जी दे पीए का नाम लेता, हूँ ठेकेदार ने रात को कपड़े लाए ही विजिलेंस तो ठेकेदार की कहेगा, रात को करंट लाएगी जो विजिलेंस ठेकेदार की कहेगा, ठेकेदार तो किसी का भी नंबर बुला लो। और जिस तरह ने केसेस भी वो पीए ने हूँ पीए आपका आसे पासे हो गया, जिहड़ा भी पीए सी का है कि नहीं है मैनू इस गल का पता नहीं। हुण सुनिया जी पीए के माँ प्यो परेशान कर रहे कि जल्दी मुड़ के पीएफ आ जाऊगा तो पीए दे करंट लावांगे, तो फिर पीए नू कहांगे भी तू कह हुण भी असी आशू जी नू करते। आपकी जान छुड़ाउण पिछे जिहड़ा विजिलेंस के अंदर करंट रात को लाया जाता है वह की कहेगा। पर असी इस गल तो बार बार असी काफ़ी देर दे वेट करते सोचते विचारते, विधानसभा के बेइज्जत करता किया जाता है, खड़े होके कहा जाता है फलां सरकार पिछली सरकार थोड़ा भी खोल लेने, कोई कहता तेरा भी खोल लेने, जीरा खोलना खोलो की खोलना, इस गल का कोई फर्क नहीं है। भारत भूषण आशू जी ने रोज फलाने मिनिस्टर की खबर ला दी, अज फलाने मिनिस्टर की, ये पिछे एक ही तत्व इहदे पिछे है कि सानू जानबूझ के बदनाम करना, साढ़े ते जानबूझ के इल्जाम लाने, क्योंकि तिन्हां नूं पता है कि हुण विकल्प कांग्रेस पार्टी है पंजाब दे अंदर आम आदमी पार्टी का, अज लोग थक चुके हैं, अज इलैक्शन हो जाए आम आदमी पार्टी द्वारा चुनाव आ जाए। सो इस करके वारी वारी साढ़े फलाने बंदे नूं फड़ के फलाने अप्रूवल किसे दा बना लो, कल नूं कोई बंदा विजिलेंस के खिलाफ ठीक है इन्होंने रिटायर हो जाएंगे फिर की होगा, सैनी साहब भी रिटायर ही है, जो बंदे अका ही दोगे ठीक है, हर बंदे एक शर्म होती है, हर बंदे एक आदा झेप जी होंगी है कि यार मेरे ते झूठा इल्जाम लाया जा रहा है, मेरे ते गलत गल हो रही है, जो झेप उतर जाएगी तो फिर बंदा आपदे उस रंग रूप दे विच आ जाएगा। कोई बंदा तो मारे ही नहीं जिदे वास्ते सानूं फांसी हो जानी है किसी को, एक जैन डायरी भी मिली सी सीबीआई नूं याद होना हवाला कांड दे की होया उहदा। सो कहन दा मतलब सानूं डराउण ते धमकाउण की कोशिश की जा रही है पुलिस द्वारा सरकार द्वारा विजिलेंस द्वारा, और जी समा तो उत्ते थले आउंदा रहिंदा है, कदे आप दियां कदे बाप दियां, फिर थोड़ा ही ख्याल है कि फिर असं मर जावे, जो होना है वह होके रहना, जो रब ने लिखा वह कोई टाल नहीं सकता, ना विजिलेंस ना आम आदमी पार्टी की सरकार ते ना कोई होर व्यक्ति। ये पहला कवायत रवायत पाइया इन्हों लगता है कि होया सी बादल रण विंडेटा पॉलिटिक्स जो तुम करोगे गलत तरीके दे नाल, फिर अमरिंदर सिंह ते उन्होंने की, फिर उन्होंने उरे तों निकलिया की निकलिया अल्टीमेटली एक दूजे को भाजा पाते रहे, अज जिन्होंने शुरू की अब लोगों ने दोनों नकारते, तुसी परफॉर्मेंस बेसिस से आओ, तुसी तो बहुत वड्डा तीर चलाया सी कि असी जिहड़ी चुनाव आ बाय इलैक्शन भी जितांगे, असी फड़ लो आपदा मंत्री, साढ़े कोल जवाब ही नहीं सी, असी भी वाह वाह की, फड़ लो आपदा मंत्री बाय इलैक्शन भी सुते पे जितांगे, ये बाजवा साहब ने पहला प्रडिक्शन कर दी सी, मैं तो इन्हां नूं क्या पुछा देख लग पो, इन्होंने इतने पहला कहता सी जो बाहर अपने धरना होया, इन्होंने कहा ये दिल्ली की तर्ज ते हुण आपदा एक मंत्री फड़न गए, वो फड़िया कि सानू हिमाचल दे विच फायदा होएगा गुजरात च होएगा पूरी दुनिया च यह गल लगेगी, पहली सरकार जिन्हें आपदा मंत्री पंजा मिंटां च गोडिया ते करके ते करप्शन के खिलाफ एक वड्डा नारा हल्ला बोलिया, तो होया कि जनता नू पता लग गया, तीन महीने च हराउण दा काम किया,
नाले उन्हें भी बेचारे ने ठोकता है ते नाले तीन महीने सरकार भी अज सरकार के हालात देखो वेखो मेरी बेनती है थोड़े राही सरकार नूं ते तमाम विजिलेंस के ऑफिसर इस तरह का काम ना करो कि हाथ नाल दित्तियां गंढां मूह नाल खुलनियां पैण पंजाबी मरनो मर जाएंगे लेकिन आपका हिसाब किताब बराबर जरूर करता भावे छोटे तो छोटा हो भावे पूरे पल्ले कुछ हो ना हो इन्नी जरूर पंजाब की धरती से जो पैदा होया और इन्नी अणख और गैरत जरूर है कि जो ओनू यह लगता कि मैनू तो इन्होंने जो करना सी कर ही दिता हुण मेरी वारी है सो ये रब दे वास्ते कम ना करो जिरे नाल पंजाब की तरक्की रोक दे जिहड़ी पॉलिसी बनती है उन्हें तो सवाल चिन्ह हुण तुसीं साडे कमां ते तुसीं क्वेश्चन मार्क लाता खाम खा आपकी वाहवा खट्टण दे मारे ने जिहड़े हुण पॉलिसियां बनियां ये जो असीं आ गए उदों रोक लांगे काम किवें चलूगा इहदे नाल पंजाब का नुकसान हो जाएगा पंजाब की इकोनमी का नुकसान हो जाएगा किहड़ा अफसर इत्थे कम करूगा राज बहादुर वर्गे छड़ के चले गए महला क्लीनिक खोल दे डॉक्टर पहला अस्तीफा दे दिंदा फलाने नू निंदना भी फलाने ने कुछ नहीं किया काम ना करो जिन्हां सरकारां ने काम किया खत्म हो गया आपके काम से ध्यान दो कि असी दुध धोते असी कट्टर ईमानदार नहीं चोर है सो जितों गल आई रोजाना खबर लगती है असी थोड़े राही ये कहना चाहते हैं विजिलेंस नू ते सरकार नू जिहड़ा व्यक्ति उन्हां नू चाहिए कांग्रेस पार्टी का जिहड़ा उन्हां नू लगता कि उन्हां नू चाहिए फला व्यक्ति चाहे वह राजा वड़िंगा भारत भूषण आचू है एनी बड़ी मेरी थोनू भी बेनती है कि वह चले गए भज गए भाल च रात को 3 बजे फड़ लिया असी कोई 3 बजे नहीं फड़ना असी सानू ये दसन असी खुद विजिलेंस दफ्तर जावे जेड़ा व्यक्ति इन्हों लोड़ींदा है ये जान लेकिन आप बदलाखोरी की भावना करनी छड़ दो भाई नहीं साडे वाले ने तो धार लिया भी ये 3 महीने का 2.5 महीने का कोर्स है करना ही करना है करना है ते फिर उदा ही चलेंगे जिथे चलेगा चलूंगी नाल तेरे टिकटा दो लैनी फिर ना सोइए ना सौंदे फिर काम खराब हो जाना सो जिथों तक आशु जी का सवाल है साड़ी पार्टी के वर्किंग प्रधान है असी ये फैसला किया तमाम लीडरशिप ने कि असी सोमवार को ठीक 11 बजे कल एतवार है नहीं कल ही चले जाते मेरी बेनती है तमाम विजिलेंस के ऑफिसर साहबाना कि आपके दफ्तर च रहो असी आवांगे सारे लीडर सारे पंजाब के लीडर साहबान कांग्रेस के और जिहड़ा व्यक्ति थोनू लोड़ींदा है और इस भारत भूषण आशु जी भी साढ़े नाल जाणगे जिहड़ा व्यक्ति थोनू लोड़ींदा है कृपा करके कागज उत्थे ही सानू रख लियो भी आ लोड़ींदे है ते रोज आ कमना करो भी असीं फड़न चले आ पीए फड़ लिया पीए नूं कदों फड़ना है कानू फड़ना ऑफिशियल्स नूं जिथे थोड़ा दिल करता थोड़ा ये लगता भी इनू फड़ना है उन्होंने फड़ो कानू बेचारे दे पियां दे निके निके जवाक है यार साडे जिहड़े काम है बेचारे अज DFSC किसी ने मतलब थोड़े नाल नहीं गला फूड एंड सिविल सप्लाई के महकमे ने लोगों ने हड़ताल से वो बेचारे लोग जिन्हों का कोई गुणा नहीं है केवल आशु नूं फसाउण दे करके उन्होंने फसाया जा रहा माड़ा मोटा गल की जा रही वो किसी ने खबर नहीं चली सो मेरी बेनती है थोड़े राही ठीक 11 बजे तुम भी हाजिर रहो जो परसों मंडे आपदिया हथकड़ियां कायम रखन बसा लैके आन ते रात नूं एक दिन संडे हैगा वैसे तो थोड़ी आदत ही है परचा पहला करके रख दे फिर फड़ दे कहणगे फड़ लिया परचे रात नूं कर लो सोमवार आवांगे ते जेड़ा थोनू लोड़ीदा होया तुसी हथ कड़ी ला के सानू जिथे छड़ के आना बैटरियां भी वध लियाओ भगत सिंह अराणे तसीहे चले यार फांसी दे फंदे ते चढ़ के असी मरना तो है ही ते जेड़ा सानू मार दूगा फिर वो जाऊ किथे जी बैटरियां भी वध लियाओ जेड़े करंट करूंट साडे लाउणे ला लो सो थोड़े राही बेनती करनी चाहना है कि ये काम बंद कर दें बहुत ही चंगी गल है पंजाब का नुकसान हो जाएगा पंजाब के लोगों का यह काम करन वादे पूरे कर असी शाबाश कहिए ये 1000 रुपया लोगों को दें महला क्लीनिक से डॉक्टर प्रोवाइड कर बिजली के बिल रिड्यूस कर फ्लड आए हुए हैं लोगों को राहत दें
पशुओं की बीमारी फैल गई है उत्थे राहत दे। किसान भरा तुरिया फिरदा मूंगी चक्की नहीं किसी ने। यह चंडीगढ़ पंजाब नूं लैके आउण दी गल कर सानूं नाल लैके चलन इस गल च ना पाओ कशमाकश भी असीं इधर नूं तुरे फिरीए तुसीं इधर नूं तुरे फिरीए ते जिहड़े खुद घर शीशे दे हुंदे आ उह दूजिआं दे पत्थर नहीं मारदे। सो मेरी बेनती है कि असीं 11 बजे परसों सारे साथी कांग्रेस पार्टी दे असीं विजिलेंस ऑफिस जावांगे और ये तमाम गल्लां दे बारे तुहानूं अज चानण पाउण वास्ते तुहानूं सद्या सी और उस तो बाद फिर असी सोमवार को जी अगली होएगा कदम CLP साहब जो और तमाम कांग्रेस के साथी जो इतने सीनियर आगू साहबान बैठे ने डिप्टी चीफ मिनिस्टर्स बैठे ने मंत्री सबका मंत्री बैठे ने सबका MLA साहबान चेयरमैन साहब बैठे ने अगला जी कार्रवाई होगी और राय करके थानू फिर असी समय पर दस दी जाऊगी। धन्यवाद। यार गल एक गल जी खत्म होगी वो जेड़ी मर्जी जेल दी ट्रांसपोर्ट दी एजुकेशन दी स्पोर्ट्स दी हेल्थ दी असी तो गल ही मताती रिपोर्ट कहू पेश करनी है। 2 दिन पे असी सोमवार 11 बजे जाना जेड़े जेड़े हथकड़ियां आउंदियां रखन ठा ठा उत्थे उड़ा के तो सारे अंदर दिन किन्ना पेट्रोल लगेगा किन्ना कैसा पुलिस फिर खर्चा पाऊगी असी फलाना थां पढ़िया फलाना पाया पैसे भी बचाने खजाने च पैसा भी है नहीं जिन्हू फड़ना है वो असी तैयार है। माइनिंग इतने बैठा है स्पोर्ट्स वाला इतने बैठा है जेल मंत्री बैठा है ट्रांसपोर्ट बैठा है हेल्थ बैठा है लोकल बॉडीज बैठे है राणा जी बैठे है सारे तैयार ये जवाब थोड़े का जज्बा नॉट ओनली गिरफ्तारियां असी असी बिल्कुल असी कदों गिरफ्तारी दी असी भी ना ना ये रोजाना खबर क्यों लाने रोजाना कहने फलाना भज गया तुम चलाने कहने फलाना दौड़ गया असी ये कह जा रहे हैं असी बिल्कुल गुनहगार नहीं हाँ असी किसी तरह का कोई गलत काम नहीं किया लेकिन असी पंजाब के लोगों को यह दसना चाहते हैं और इन्हें सरकार को दसना चाहते हैं बिल्कुल थोड़ी गल तो डरते नहीं है। तुम कहने भज के भजा के रात को 3 बजे साधु सिंह को फड़ लिया साधु सिंह सुता पिया असी हुण रात को आपके घरें सुते पे तुम फड़ लिया फड़ते क्यों है असी आप आवेंगे थोनू जे थोनू लोड़ है साड़ी असी आप बिल्कुल जिहड़ी भी लोड़ है अजे तक साडा कोई व्यक्ति नॉमीनेटेड नहीं है लेकिन पूरी कांग्रेस जाएगी नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी क्यों आ रही है किन्नू फतवा दिता ओ फतवा काका जे उन्हां दे खिलाफ को काम कर रहे ने BSF साडे कोल गल सुनो सा सिमरनजीत सिंह मान वर्गा मैं FBI ते दस नहीं सकदा कि FBI लै आओ जिहड़ी एजेंसी है हुण उहदे कोई करानी है हिंदुस्तान को दो ते नहीं आए ने ਜਾਂ CBI ਜਾਂ NIA ਜਾਂ ED ਹੈ ਆ ਦੋ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਅਸੀਂ ਇਹੀ ਬੇਨਤੀ ਹੈ FBI ਦੀ ਤੇ ਮੈਂ ਕਹਿ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਸੈਕਿੰਡ ਪ੍ਰਤਾਪ ਸਿੰਘ ਬਾਜਵਾ ਦੀ ਗੱਲ ਅੱਗੇ ਵਧਾਉਂਦੇ ਨੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਜਦੋਂ CBI ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਉਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਅਸੀਂ ਕੱਟਰ ਇਮਾਨਦਾਰ ਹੈ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਵੈਂਡੇਟਾ ਪੋਲਿਟਿਕਸ ਹੋ ਰਹੇ ਆ ਇੱਥੇ ਵਿਜੀਲੈਂਸ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਕਿ ਬਿਲਕੁਲ ਠੀਕ ਹੋ ਰਿਹਾ ਉੱਥੇ ਤੁਹਾਡੇ ਦੂਰੇ ਮਾਪਦੰਡ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਏਜੰਸੀਆਂ ਦਾ ਗਲਤ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ जे असी कहने गलत इस्तेमाल किया जा रहा है कहने कि नहीं मैंडेट दिता है एजेंसी कोई भी है गलत इस्तेमाल करना सी नहीं बनिया चाहे वह CBI है चाहे ED है चाहे विजिलेंस है वह कठपुतली की तरह नहीं नचनिया चाहिए अगर गुणा है तो विजिलेंस भी आपका काम करे CBI करे ED भी करे।